वेलकम बैक ब्लेडर्स, कैसे हो आप लोग। आई होप आप सब बढ़िया हो गए और आप सबकी वजह से मैं भी हमेशा की तरह बढ़िया हूं। तो गाइस, अगर आज की बैटल आपने मिस कर दी ना तो आज आप बहुत कुछ मिस कर जाओगे, क्योंकि आज कोई और नहीं, अपने ऑल टाइम ग्रेटेस्ट ब्लेडर्स द किंग वाइल्ड बीस्ट क्योकी रॉक लियोन और अपने वन एंड ओनली द ड्रैगन एम्परर रायुगा की बैटल होने वाली है, बिल्कुल एनीमे स्टाइल में। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट से स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले इंट्रो लगा दो ब्रदर। What is that? Is L-Drago behind this? Did we just see Ryuga trash a brand new stadium for fun? It's not even over. Now a wild wind is swirling the broken pieces of the stadium into the air. Get ready to be smashed into the ground! तो ब्लेडर्स इनकी 5 पॉइंट की बैटल करेंगे, जिसमें पहले अगर एल-ड्रैगो लॉन्च होगा तो नेक्स्ट राउंड में रॉक लियोन। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। दोनों में से कोई भी जीते भाई, है तो दोनों ही फेवरेट ब्लेडर्स मेरे। तो यहाँ पे हमारे वाइल्ड बीस्ट ने पहला पॉइंट स्कोर करा है। एल-ड्रैगो को भाई नॉकआउट पहले ही राउंड में, OMG। और यहां से समझ लो गाइस बैटल आगे कैसे होने वाली है। तो अनदर राउंड, 3, 2, 1, रिप। और यहाँ पे एल-ड्रैगो लगातार अटैक कर रहा है रॉक लियोन पे, लेकिन डिफेंस पावर काफी अच्छी है हमारे रॉक लियोन की। और यहाँ पे फाइनल नॉकआउट के साथ फर्स्ट पॉइंट स्कोर करता है एल-ड्रैगो। तो दोनों के एक पॉइंट हो चुके हैं गाइस। Another round, 3, 2, 1, rip. तो इस वाली बैटल को माना नहीं जाएगा भाई। देखा जाए पहले नॉकआउट तो ऐसे स्टेडियम के बाहर रॉक लियोन हुआ था, लेकिन एल-ड्रैगो भी सीधा बाहर हो गया था, तो इस बैटल को मानेंगे नहीं। तो फटाफट से करते हैं अनदर राउंड, 3, 2, 1, rip. Looks like you put more energy into words than action. और यहाँ पे सेकंड पॉइंट स्कोर करता है हमारा वन एंड ओनली द ड्रैगन एम्परर एल-ड्रैगो। यहाँ पे एल-ड्रैगो 2 पॉइंट हो चुके हैं और रॉक लियोन का है एक ही पॉइंट। तो 3, 2, 1, rip. और यहाँ पे भाई 3 पॉइंट स्कोर कर लिए हैं एल-ड्रैगो ने। ड्रैगन एम्परर भाई अपनी फॉरबिडन पावर्स का इस्तेमाल कर रहा है इस टाइम पे। तो अनदर राउंड, 3, 2, 1, rip. और यहां पे नॉकआउट के थ्रू दोबारा से 4th पॉइंट स्कोर करता है एल-ड्रैगो। अभी तक बस क्योकी का भाई बस एक ही स्कोर है,
अब यहाँ पे कुछ करना पड़ेगा वरना L-Drago इस बैटल को बड़े आराम से जीत जाएगा। तो 3, 2, 1 on! I will never be crushed, not now or ever! यहाँ पे किंग ऑफ वाइल्ड बीस्ट ने अपनी वापसी कर ली है और L-Drago को रहा है सीधा नॉकआउट। स्टेडियम में आने का मौका तक नहीं दिया भाई। तो यहाँ पे 2-4 का स्कोर हो चुका है। क्या इससे आगे अपनी लीड को लेके जा पाएगा कियोया या रायुगा अपनी डार्क पावर से उसे हरा देगा? तो देखते हैं इसी वीडियो में। 3, 2, 1 let's rip! Let's rip! What's this? Why aren't you down yet? What's keeping you standing up still? L-Drago! और मेरे को तो ये समझ नहीं आ रहा भाई, इतने अटैक्स के बावजूद अभी तक इस स्टेडियम में स्पिन कैसे कर रहा है रॉक लियोन? लिटरली गाइस, और यहाँ पे पूरी तरह सर्कल ने ले लिया है L-Drago और यहाँ पे स्पिन स्टील चल रही है थोड़ी बहुत। देखते हैं कौन जीता है और बिल्कुल थोड़े से मार्जिन से रॉक लियोन जीत गया भाई। काफी अच्छी टेक्निक यूज करी है इस टाइम पे भाई L-Drago को हराने के लिए। और वो सीन सीरियसली में बहुत ही ज्यादा ओपी था जब इतने सारे अटैक्स के बावजूद बार बार अपने आप को होल्ड कर रखा था रॉक लियोन ने। लिटरली गाइस मजा आ गया इस बैटल में। तो इस बार करते 3-4 का स्कोर हो चुका है। धीरे धीरे रॉक लियोन अपनी लीड को आगे बढ़ा रहा है भाई। यहाँ पे L-Drago के लिए दिक्कत खड़ी हो सकती है। हमारा कियोया का रॉक लियोन किसी से कम तो है ना भाई। तो 3, 2, 1 let's rip! Let's rip! और काफी अग्रेसिव अटैक्स के साथ L-Drago हमेशा की तरह। और यहाँ पे भाई बिल्कुल नॉकआउट होते होते बचा है रॉक लियोन। और यहाँ पे स्टैमिना लॉस कर चुका है L-Drago काफी अपना। और यहाँ पे स्पिन स्टील चल रही है बहुत तगड़ी भाई, लेकिन स्लीप आउट से स्कोर मिलता है हमारे रॉक लियोन को। अब फाइनल राउंड है गाइस, कौन जीतेगा आपके हिसाब से? कमेंट्स कर दो इस टाइम पे फटाफट वीडियो को पॉज करके। तो फाइनल राउंड 3, 2, 1 let's rip! Let's rip! और भाई फाइनल राउंड ड्रॉ हो गया। पहले भाई मैच ने बिल्कुल बेस नहीं पकड़ी, वो बस रिंग पैटर्न बना रहा है और उसने बिल्कुल सेंटर पकड़ रखा था रॉक लियोन ने। लेकिन जब दोनों आपस में टकराए तो भाई काफी इंटेंस बैटल है सीरियसली में। दोनों भाई ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम है। तो इस तरीके से तो ही ना खत्म हो जाएगी बैटल। दोनों के 4-on-4 स्कोर है। 3, 2, 1 let's rip! Let's rip! और अगेन गाइस, ये क्या हो रहा है भाई? क्या इस बैटल का रिजल्ट कोई आएगा भी या नहीं? एक बार और करना पड़ेगा। तो 3, 2, 1 let's rip! Let's rip! और भाई फर्स्ट टाइम ये क्या हो रहा है गाइस? Playtime is over, little one! We're
3, 2, 1, let rip! Let rip! It's no use. Dark move, Dragon Emperor, Soaring Destruction! Dragon Emperor, Soaring Destruction! OMG guys! यहाँ पे ड्रैगन की सोरिंग बाइट स्ट्राइक ने क्योया के रॉक लियोन को स्टेडियम आउट करा और इससे हमारी बैटल का विनर निकल के आता है। The winner is L-Drago Ryuga! हमेशा की तरह द ड्रैगन एम्परर अपनी स्ट्रीक के साथ रायुगा। तो देख लो गाइस ये ड्रैगन एम्परर की पावर, लेकिन क्योया को भी कम मत समझना, इसके अंदर भाई लिटरली रॉक लियोन की स्पिरिट आ गई थी भाई। फेक बे होने के बावजूद काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। 4-on-4 तक का स्कोर हो गया था लिटरली में, हेड ऑन टक्कर दी है पूरी। और इस चिप का तो भाई कमाल क्या ही कहने लिटरली। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये बैटल पसंद आई हो तो गाइस आज तो मैं सुनने को बोलने भी नहीं दूंगे। तो अगर बैटल पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना, समझे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। बैक जे बॉट के हलवे।